800 है, मारुति सुजुकी अल्टो LXI है। हेलो फ्रेंड्स, मैं मोनू। ये मारुति सुजुकी की अल्टो 800 है। इसमें क्या हो रहा है, गियर बॉक्स में साउंड आ रहा है, तो हम उसे आज प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। तो दिखाते हैं क्या क्या है इसमें, क्या प्रॉब्लम है जो साउंड कर रहा था गियर बॉक्स, घूं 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 की आवाज़ आती। फ्रेंड्स, ये हमने ट्रांसमिशन को रिमूव कर दिया है। अब ओपन करके दिखाते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। स्टार्ट। हम दोनों मेन शाफ्ट लगा दी, काउंटर शाफ्ट लगा दी, ये हमारा डिफरेंशियल है। अब इस पे फ्रेंड्स ये हमने फिट कर दिया है। इसमें हमने मेन शाफ्ट की बेयरिंग 2 डाली है और 2 डिफरेंशियल की और एक काउंटर शाफ्ट की बेयरिंग हमने चेंज की है। फ्रेंड्स, इसमें क्या था, इसमें प्ले भी थी और साउंड बहुत थी, इसी कारण से हमारा जो ट्रांसमिशन में साउंड आ रहा था। इस 5 बेयरिंग है, एक सारी की सारी खराब थी गियर बॉक्स में, इसलिए साउंड कर रहा था। अभी दिखाता हूँ कैसे साउंड है। ये फ्रेंड्स, ये इसमें गुड़गुड़ा रही है, ये इसमें साउंड है, ये भी ख़राब है। और इसमें प्ले आ गई, अगली दिखाई ये वाली, इसमें ज़्यादा साउंड है। ये वाली बेयरिंग में ये बिल्कुल डेड है। ये इसमें प्ले भी है। ये थी हमारी, हमने चेंज कर दी। हमारी गाड़ी है मारुति सुजुकी अल्टो 800। और इसमें ये जो बीच की शाफ्ट है, इसमें प्ले भी आ जाती है। हिलाइए, बीच का हिला ऐसे अप डाउन होकर। फ्रेंड्स, इसमें प्ले भी है, ये सेम इसमें भी है। इसमें ना ये वाली बेयरिंग, ये भी हमारी ख़राब है बेयरिंग। इसमें प्ले आ जाती है, कट जाती है गोलियाँ, तो वो भी कट जाती है। तो थी ये गाड़ी मारुति सुजुकी अल्टो 800। और इसमें यहाँ लाइनें पड़ गई है, हमने इसे भी चेंज कर दी है, कटी सेम इसमें है, ये कट गई। एक सारी की सारी बेयरिंग है, 5 ख़राब थी, इसीलिए साउंड कर दी थी। तो फ्रेंड्स, अब करते हैं इसका गियर बक्सा फिट कंप्लीट। ये 5 बेयरिंग है। फ्रेंड्स, ये हमने इसमें कर दिया कंप्लीट फिटिंग। ये हमारा बैक गियर का है, रिवर्स गियर का है। और इसमें जो बोल्ट होता है, इसके यहाँ तीर दे रखा है, तीर के एकदम सीधे लगानी चाहिए। फ्रेंड्स, ये हमने कर दिया और इसे न्यूट्रल पोजीशन में लाना चाहिए। उसके बाद करते फ्रेंड्स इसकी बाकी की फिटिंग। इसका अब हम लगाएंगे हाउसिंग ऊपर की, फिर बाकी इसकी धीरे धीरे करते हम सारी कंप्लीट फिटिंग और दिखा। तो फ्रेंड्स, वीडियो को अंत से जरूर देखें। जो भी गराजी फिट करना हो ढूंढ के फिट करना। फ्रेंड्स, हमने कर दिया कंप्लीट। अब कर रहा है पंकज हमारा मिस्त्री टाइट। ये हमारी गाड़ी है अल्टो 800। वो ऊपर से वो लगाएगा ना, अर्थ ये कर। चल कहीं नहीं। दो लंबे देख लियो, उस साइड के लंबे दो। सौरभ यहाँ भी घुमा देते हैं, हमें सौरभ की मुंडी तो आ जाएगी। सही बता रहा हूँ, रुक जा ऐसे कर ले, ऐसे कर। फ्रेंड्स, ये हमने कंप्लीट कर दिया और इसमें कोई बार बोल नहीं होती। इस साइड में ऐसे लगा दो चौथे के बोल्ट और बाकी
इसके अंदर होते हैं इस साइड में 4 बोल्ट होते हैं इस साइड, 3 4 और 2 इस साइड के थे। ये अभी टाइट करेगा। आ गया मैं। हट जा सारा हट जा। क्या बोलेगा? तेरा पंकज चल शुरू से नहीं बनाई, मजा आता है तो कहा तो आराम से बनाते हैं। जब ठोक रही वो पकड़ ही नहीं रहा फोन, कह रहा मैं नहीं पकड़ रहा मैं। हाँ भाई मैं समय किया। हाउसिंग कंप्लीट। अब करेंगे इसका टॉप का ऊपर के गियर फ्रंट, ये इसका स्पीडोमीटर। अब लगाएंगे इसके गियर चेंजर को। ये सारे हमारे न्यूट्रन करके लगा दिए, अब इसे भी न्यूट्रन करेंगे। अब करेंगे, ये न्यूट्रन हो गया हमारा। अब इसे फिट करेंगे ऐसे करके ये इजीली। ये फ्रेंड्स हमने लगा दिया गियर चेंजर को। करेंगे इसके बोल्ट टाइट। उसके बाद एक बार देख लो गियर लग भी है नहीं लग रहे। ठीक है, लग रहे हैं सारे गियर। अब लगाएंगे इसके बोल्ट 10 mm वाले। इस टाइप के 10 mm के बोल्ट हैं, ये लगाते हुए बोल्ट। ये लग गया एक और। अब करेंगे इसकी 30 से टाइट 10 mm। फ्रेंड्स ये हमने टाइट कर दिया सिलेक्ट गियर चेंजर को। अब करेंगे इसके बाकी की फिटिंग। ये हमारा एक बोल्ट है इस साइड का और एक इधर लगा, ये रहा बड़ा सा वो लगाएंगे। बड़ी गंदी आ जाती है, उल्टा नहीं। हाँ ठीक है, प्लेट लग गई तो सबने फर्क दे दिया सिस्टम को। इसमें फर्क है, एक वो लीवर गुम कर दी। ये कौन सा कम? हाँ हमने लगा दी इसकी प्लेट। वही कल वाली डिवाइस से वही कर देंगे। पंखा तो छा गया।
साइड लगा दो, मुझे ऐसे अंदाजे पे लगा तो और सेंटर खोलता हूँ भाई, नहीं सेटिंग नहीं है बहुत पर है फ्रेंड्स हमने लगा दी इसका लॉक, स्प्लिट पिन, अभी लगा रहे हैं बॉन्ड। ये बॉन्ड लगा दी हमने, अब करेंगे फाइनल। देखिएगा तो हाँ नहीं लगा पांचवा। ये तो नहीं मिलता। हाँ अब लगाओ। हाँ, लगा। कौन सा गियर लगाए? रिवर्स लगा। ये रिवर्स गियर हमारा। अब हटाओ, छोड़ दो, हटा दो, दूसरी तरफ लगा दो। एक और नीचे करो, दूसरी तरफ। हाँ ये लगा ना पांचवा गियर। हमने कर दी कंप्लीट। अब बैठाएंगे इसका टॉप का कवर। लगा भाई। अब कसेंगे इसके 10 mm के बोल्ट। अब तो सारा मशहूर हो जाएगा। लगा दो। 8 बोल्ट है 10 mm के, जल्दी लगा दें। इस साइज करते हैं। अब लगाएंगे इधर। एक कम रहेगा। अब टाइट करेंगे इसे बस। फ्रेंड्स हमने कर दिया गेयर बक्से को कंप्लीट। फ्रेंड्स ये हमने कर दिया इसका गेयर बक्सा कंप्लीट। करेंगे इसे फिट। फ्रेंड्स ये हमने इसे गेयर बॉक्स कंप्लीट कर दिया। ट्रांसमिशन को अब इंस्टॉल कर दिया। ये हमारी वायर है। फ्रेंड्स हमने इसका गेयर बक्सा कंप्लीट कर दिया है, फिट कर दिया नीचे से भी। अब दिखाने वाला हूँ मैं गाड़ी स्टार्ट करके। इसमें अब कोई साउंड नहीं है। फ्रेंड्स ये हमने कर दी कंप्लीट। बाकी ठीक है, पहले इसमें साउंड बहुत था गेयर बक्से में, अब ऐसा कोई साउंड नहीं है। शांत है, नॉर्मल है गेयर बक्सा, कोई साउंड नहीं है। पहले इसमें जो बैरिंग थी इसकी ख़राब थी, घूघू की साउंड कुछ ज़्यादा ही आ रही थी। एक ही हमारी फ्रेंड्स गाड़ी अल्टो 800 ये दिखा रहा हूँ, इसमें कोई साउंड नहीं गेयर बक्से की साइड। फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू फ्रेंड्स।